कुकरी शो में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लाए हैं दाल मखनी, जिसके लिए साबुत उड़द, राजमा, प्याज, टमाटर, हरी मिर्च, लहसुन, अदरक, जीरा, हींग, घी, नमक, लाल मिर्च, काली मिर्च और मलाई ताजी। सबसे पहले साबुत उड़द और राजमा को 2 घंटे के लिए भिगो देंगे। भीगने के बाद इसको कुकर में डालकर नमक और हल्दी डालकर उबाल लेंगे। ये हमारे उड़द और राजमा उबलकर तैयार हो गए। अब इनके लिए मसाला बनाएंगे हम, जिसके लिए हम कढ़ाई में घी डालेंगे। जिसके लिए हम सबसे पहले हींग और जीरा फ्राई करेंगे। हल्की हल्की जीरा और हींग लाल होने के बाद इसमें प्याज डालेंगे। जब तक हमारे प्याज लाल होंगे, हम टमाटर, अदरक, हरी मिर्च, लहसुन को बारीक पीस लेंगे। प्याज धीरे धीरे लाल हो रहे हैं। जब तक प्याज पूरे लाल नहीं होते, इसको ऐसे हिलाते रहना है। अब हमारे प्याज बिल्कुल लाल हो चुके हैं। इसमें हम टमाटर, लहसुन, अदरक का पेस्ट डालेंगे और इसको हिलाएंगे। जैसे हमने प्याज को अच्छी तरह से लाल किया था, वैसे ही हमने टमाटर, लहसुन, अदरक के पेस्ट को भी अच्छी तरह से लाल करना है। अच्छी तरह भूनने के बाद ही दाल मखनी का टेस्ट अच्छा आता है। अब ये धीरे धीरे लाल हो रहे हैं और जैसे ये घी दिखाई दे रहा है, जब ये लाल हो जाएंगे तो ये घी अपने आप दिखाई देने लग जाएगा। अब हमारे प्याज, टमाटर, लहसुन, अदरक का मसाला बिल्कुल बनकर तैयार हो गया है। ये देखो बिल्कुल लाल हो गया है। अब इसमें हम नमक, क्योंकि इसमें हल्दी तो हमने उबालते समय डाल दी थी, नमक थोड़ा सा स्वाद अनुसार, लाल मिर्च थोड़ी सी, और इसमें अब हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि ये मसाला अच्छी तरह से मिक्स हो जाए और पक जाए। अब ये मसाला बिल्कुल तैयार हो गया है। अब
उबले हुए राजमा और साबुत उड़द डाल देते हैं। इसको अब उबलने देंगे। अब ये उबल रही है। उबलने के बाद हम इसमें थोड़ी सी मलाई डाल देंगे और इसको मिला देंगे। इसमें थोड़ी सी काली मिर्च, और ये हो गई हमारी दाल मखनी तैयार। अब हम इसको सर्व कर सकते हैं। इसके लिए हम बाउल में सर्व करेंगे। और गार्निश के लिए थोड़ी सी मलाई इसमें ऊपर से डाल देंगे और थोड़ा सा कटा हुआ धनिया।